अस्सलामुअलैकुम। एक और नई वीडियो के साथ खुशामदीद। एक नए व्लॉग के साथ आपको खुशामदीद कहते हैं। मैं एक ऐसी जगह पर मौजूद हूँ जहाँ पर मुझे फिर से एसी ठीक करने हैं। ये वही जगह है जहाँ लास्ट टाइम मैंने एक व्लॉग अपलोड किया था एसी के हवाले से, लेकिन आज हम एसी ठीक करने नहीं, यहाँ पर सिर्फ इनका जायज़ा लेने आए हैं कि ये कैसे चल रहे हैं। मैं आपको लिए चलता हूँ सबसे छोटे एसी की जानिब, जो कि इस टाइम बंद है क्योंकि वो रूम लॉक है, वहाँ पर उन्होंने एसी नहीं ऑन किया। ये वही एसी है जिसको हमने रिपेयर किया था, जिसमें हमने कंप्रेसर नया लगाया था। जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर अभी ये माशाल्लाह काफ़ी अच्छी कूलिंग कर रहा है। इसकी कूलिंग माशाल्लाह अच्छी है, ये सही चल रहा है। तो इसी के साथ मैं आपको दूसरा एसी दिखाता हूँ। ये भी बंद है क्योंकि यहाँ पर कोई भी नहीं रहता। इसी के साथ दूसरे रूम्स भी बंद रखे हुए हैं। मैं अभी अपने कुलीग को नीचे भेजूँगा ताकि वो नीचे से एसी ऑन करे और मैं यहाँ से चेक कर सकूँ कि ये एसी क्यों बंद हैं और सही चल रहे हैं या नहीं। उसके बाद हम यहाँ से रवाना हो जाएंगे और दूसरी जगह पर जाकर हम दूसरे एसी चेक करेंगे। ये सुबह का वक्त है, मौसम बहुत ज़्यादा गर्म है। गर्मी की शिद्दत इतनी ज़्यादा है कि 2 मिनट अगर आप धूप में खड़े हो जाएं तो आपको पसीने आना शुरू हो जाएंगे। तो इसीलिए हमने भी कोशिश की थी हम उससे भी पहले आ सकें, लेकिन कुछ मसरूफियात की वजह से हम नहीं आ सके। कोशिश की कि पहले आ सकें लेकिन नहीं आ सके। लेकिन अभी भी इतनी गर्मी है सुबह, लेकिन अगर दोपहर में आते तो उस टाइम बहुत ज़्यादा गर्मी होती। फ़िलहाल अभी हम यहाँ पर अपना क्लोज़अप करेंगे और नीचे जाके एसी को नीचे से भी चेक करेंगे। तो नीचे हम इसलिए नहीं जा सकते वीडियो के लिए क्योंकि नीचे रूम्स में फैमिलीज़ वगैरह रहती हैं। फैमिली की वीडियो बनाना या फैमिली रूम्स वगैरह में वीडियो बनाना अलाउ नहीं है और ये अच्छी बात भी नहीं है। इसलिए मैं अपनी वीडियो का अख्ताम यहीं पर ही करना चाहूँगा। इसी के साथ नेक्स्ट वीडियो में फिर से मुलाकात होगी। तब तक के लिए इजाज़त चाहता हूँ। अल्लाह हाफ़िज़।